सारा खेतों में फूल देख रही थी कि अचानक एक रंगीन जादुई बादल उसके सामने उतर आया। बादल ने रंगीन बारिश की, गांव खुश हो गया। मगर फिर बादल बड़ा होता गया और इतनी बारिश हुई कि पूरा गांव पानी में डूबने लगा। सारा हकीम को लाई, मगर बादल काबू न आया और हवा में उड़ गया। अचानक बादल नीचे आया और पूरे गांव के लोगों को, बच्चों और बड़ों समेत, अपनी पेट पर बिठा लिया। बादल सबको सैलाब से बचाकर महफूज पहाड़ी की तरफ ले जा रहा था, लेकिन रास्ते में बादल रुक गया। सब हैरान रह गए। बादल नाराज था क्योंकि अभी तक किसी ने वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया था।